है खांसी जुकाम कोल्ड कॉफ में रामबाण। ये 15 घरेलू नुस्खे। आधा चम्मच शहद में 1 चुटकी इलायची पाउडर और कुछ बूंद नींबू के रस की बूंदें डालिए। इस सिरप का दिन में 2 बार सेवन करें। आपको खांसी जुकाम से काफी राहत मिलेगी। सर्दी जुकाम को दूर करने में इलायची का सेवन होता है लाभदायक। सर्दी जुकाम या गले में खराश जैसी समस्या है तो आप इलायची का सेवन कर सकते हैं। बहुत सारे लोग एकदम से हो रहे मौसम के बदलाव के कारण सर्दी जुकाम, गले में खराश जैसी समस्या से परेशान हो जाते हैं। इलायची का सेवन इन बीमारियों को दूर करने में लाभदायक साबित होता है, इसलिए रात में सोने से पहले खाना चाहिए। इलायची में नेचुरल तत्व होते हैं जो खाने को पचाने में मदद करते हैं। ये पेट की जलन और सूजन को भी कम करती है। इलायची से गैस, पेट खराब जैसी परेशानियां ठीक हो जाती हैं। रात को सोने से पहले 2 इलायची खाने से पाचन ठीक रहता है। यह रक्तचाप को कम कर सकता है, सांस लेने में सुधार कर सकता है और वजन घटाने में सहायता कर सकता है। इसके अलावा जानवरों और टेस्ट ट्यूब अध्ययनों से पता चलता है कि इलायची ट्यूमर से लड़ने, चिंता में सुधार करने, बैक्टीरिया से लड़ने और आपके जिगर की रक्षा करने में मदद कर सकती है। हालांकि इन मामलों में सबूत कम मजबूत हैं। इलायची एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होती है। वास्तव में काली इलायची सर्दी और खांसी के लक्षणों से निपटने में मदद करती है, जबकि इसके बीजों से प्राप्त तेल एक एंटीसेप्टिक के रूप में कार्य करता है जो गले की खराश को शांत करने के लिए जाना जाता है। खांसी, कॉफ आपके वायुमार्ग को बलगम, म्यूकस और धूल या धुएं से हुई असहजता को साफ करने के लिए एक रिफ्लेक्स क्रिया है। यह बहुत ही कम मामलों में किसी गंभीर बात का संकेत होती है। 1. सूखी खांसी, ड्राई कॉफ का अर्थ है कि इसमें छाती में से आवाज आती है और इससे कोई कफ, गाढ़ा बलगम, थिक म्यूकस नहीं निकलता है। सामान्य जुकाम रोग नियंत्रण और रोकथाम केंद्र (CDC) के अनुसार खांसी अन्य सामान्य सर्दी के लक्षणों के साथ आमतौर पर सर्दी के वायरस के अनुबंध के 2 से 3 दिनों के भीतर शुरू हो जाती है। खांसी अक्सर 10 से 14 दिनों तक रह सकती है और आमतौर पर दूर जाने के लिए आखिरी ठंड का लक्षण होता है। यह है कि अगर आपका सिर शरीर के लेवल से ऊपर होगा तो आपके गले में पानी जमा नहीं होगा। इससे आपकी खांसी कम हो सकती है। रात में खांसी न आए इसके लिए आप खाने के 2 घंटे बाद ही सोएं। अगर आप खाने के तुरंत बाद सोते हैं तो पेट के एसिड्स फूड गले तक वापस आने लगते हैं, जिसकी वजह से खांसी आना शुरू हो जाती है। गर्म कपड़े न पहनना, जंक फूड का सेवन या फिर साफ सफाई न रखना और सीजनल हरी सब्जियों से दूरी बनाना जैसे कुछ कारण हो सकते हैं, जिसके कारण आप सीजनल फ्लू या फिर वायरल के शिकार भी हो सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आप साल दर साल सर्दी जुकाम के शिकार होते रहते हैं तो आपको डॉक्टर की सलाह पर फ्लू शॉट ले लेना चाहिए।